पक्षियों के बारे में कुछ ऐसे फैक्ट जो आपको जरूर पता होना चाहिए। नंबर 10, गीज एक प्रकार का हंस है जिसके जीभ में भी दांत होता है। नंबर 9, चमगादड़ों की एक छोटी बस्ती एक साल में 1000 किलो कीड़े और 6 करोड़ खटमल खा सकती है। नंबर 8, एक कबूतर की हड्डियां अपने पंखों से भी कम वजन की होती हैं। नंबर 7, आपको पता है स्विफ्ट पक्षी पूरे 10 महीनों तक उड़ सकता है बिना जमीन में पैर रखे। नंबर 6, दुनिया में फ्लेमिंगो एकमात्र ऐसा पक्षी है जो उबला पानी पी सकता है। नंबर 5, आकाश में उड़ते हुए पक्षी इस तरह का नजारा देखते हैं। नंबर 4, उल्लू एकमात्र ऐसा पक्षी है जो नीले रंग को देख सकता है। नंबर 3, हमिंग बर्ड का दिल 1 मिनट में 1200 बार तक धड़कता है। नंबर 2, कोयल कभी जमीन पर नहीं उतरती, वह हमेशा पेड़ों पर ही रहती है। नंबर 1, गोल्डन फेजेंट नामक पक्षी दुनिया का सबसे खूबसूरत पक्षी माना जाता है।